क्या हुआ? हाँ कुछ नहीं। Men, you are impossible. No, really, I mean it. You are impossible, men. ऐसे कैसे हो तुम लोग यार? हम और तुम एक ही मिट्टी के बने हैं ना? फिर इतना मुश्किल क्यों है तुम्हें पढ़ पाना? आसान क्यों नहीं है तुम्हें समझ पाना? आज थोड़ा वक्त मिला तो सोचा अब की बार तुमसे पूछूं, तुम्हें थोड़ा समझूं कि भला क्यों करते हो तुम ऐसा? क्यों नहीं दिल खोल पाते हो तुम हम लोगों जैसा? मर्द हो ना तो इस मर्द वाली टफनेस के पीछे सब छिपा कर रखते हो। बेटर हाफ हमें कहकर वर्स्ट हाफ अपने हिस्से रख लिया करते हो। प्यार में हमें खूब तोहफों से नवाजते हो। जब प्यार करते हो तो अपनी प्रॉब्लम्स को हमसे छिपाकर अंदर ही अंदर क्यों दबा लिया करते हो? हमारी जुल्फों की तारीफ में कविताएं लिख देते हो और अपने गिरते हुए बालों के बारे में सबसे आखिर में सोचते हो। अरे भाई स्ट्रेस है तो कभी हमसे भी शेयर कर लिया करो ना यार। कभी कभार थोड़ा सा प्यार खुद से भी कर लिया करो ना यार। टेस्ट करो। खुशियां तो हमसे खूब बांटते हो तुम, फिर क्यों अपने इस गम के पिटारे को अपने ही हिस्से रखा करते हो तुम? कभी तो हमारी छोड़ खुद के बारे में सोच लिया करो, कभी तो खुद से भी थोड़ा सा प्यार कर लिया करो। किसने कह दिया तुमसे जिम्मेदारियां सिर्फ तुम्हारा बोझ है ढोने के लिए? कंधे हमारे भी उतने ही मजबूत हैं। अपने हिस्से का दर्द हमारे साथ बांट कर तो देखो। हमें बताओ, तुम मर्द खुद पर इतना प्रेशर क्यों डालते हो? सोसाइटी ने तय किए हुए स्टैंडर्ड्स पर खुद को क्यों तोलते हो भला? चुप रहकर सब कुछ सहने की इस आदत को छोड़ देते हैं ना यार। बात करते हैं और इस सदियों से चली आ रही चुप्पी को साथ मिलकर तोड़ देते हैं ना यार।